Today we are going to continue with the first. We studied the theory part of this topic, and then we derived some equations of a particle which is traveling in a straight line. The first three equations were general kinematic equations, whereas the last three equations, which we derived last time, were meant for constant acceleration case. So depending upon the फंक्शन विच इज बीइंग गिवन टू यू, अगर आपको कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन का केस गिवन नहीं भी होता, स्पेसिफिकली वर्डिंग रिटन नहीं होती क्वेश्चन में, इवन देन बेस्ड अपॉन दैट फंक्शन आप जज कर सकते हैं कि इज इट अ केस ऑफ कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन और नॉट. सो इफ इट इज अ केस ऑफ कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन, यू कैन डायरेक्टली यूज इक्वेशन 4, 5, and 6. हाउएवर इफ इट इज नॉट, देन यू हैव टू यूज जनरल काइनेमेटिक इक्वेशंस 1, 2, and 3 फॉर द सोल्यूशन. Okay, so starting with today's lecture, this is the slide which was shared to you in the last lecture as well. We solved example 12.1 in the previous lecture, जिसमें हमने किया क्या था कि एक कार थी जिसका वेलोसिटी टाइम फंक्शन आपको नोन था, एंड यू वर आस्क्ड टू डिटरमिन द डिस्प्लेसमेंट टाइम कर्व एंड एक्सेलरेशन टाइम कर्व इन एग्जाम्पल 12-1. तो उसमें हमने उस वेलोसिटी टाइम फंक्शन को एक दफ़ा डिफ्रेंशिएट करके एक्सेलरेशन टाइम फंक्शन बना लिया था, एक दफ़ा इंटीग्रेट करके हमने एस टी फंक्शन बना लिया था, और फिर हमने एस और ए की वैल्यू उस पर्टिकुलर टाइम पे जो है वो फॉलो फाइंड कर ली थी. ओके, आज हम एग्जांपल 12-3 करेंगे और इसके अलावा एक्सरसाइज का एक प्रॉब्लम करेंगे. तो बिफोर मूविंग ऑन टू एग्जांपल 12-3, लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था कि व्हेनेवर यू आर डिस्कसिंग अ केस ऑफ फ्री फॉलिंग ऑब्जेक्ट, नाउ सिंस थ्रू आउट द मोशन that particular object or that particular particle is under constant downward acceleration due to gravity, therefore we can apply those constant acceleration equations on that particle which is basically a free falling particle. Ya projectile motion wale tamam cases pe bhi hum wahi constant acceleration equations jo hai wo apply kar sakte hain. So starting with today's example, which is 12-3. During a test, a rocket is traveling upward at a speed of 75 meters per second, and when it is 40 meters from the ground, engine fails. So, आपके पास इस केस में हो क्या रहा है कि a rocket is traveling at a speed of 75 meters per second when it is at point A, and this point A is basically 40 meters above the ground. Now, this rocket is traveling under the action of its engine power के action में ये travel कर रहा है upward. पॉइंट ए के ऊपर आके क्या होता है कि इसके इंजन जो है वो फेल हो जाते हैं. सो व्हेन इट इज एट पॉइंट ए, इट्स इंजन फेल्स. सो बिकॉज ऑफ इट्स इनर्शिया, ये किसी मैक्सिमम हाइट तक जाएगा, एंड वंस इट हैज अटेन्ड दैट मैक्सिमम हाइट, उसके बाद फिर ये दोबारा नीचे की तरफ आके ग्राउंड को हिट करेगा. सो यू नीड टू डिटर्मिन द मैक्सिमम हाइट रीच बाय द रॉकेट. सो इफ आई टेक दैट मैक्सिमम हाइट पॉइंट एज पॉइंट बी, सो आई नीड टू डिटर्मिन के कितने मैक्सिमम हाइट तक ये रॉकेट जो है इट इज़ गोइंग टू राइज. और उसके बाद जो दूसरी चीज़ इसमें फाइंड करनी है, वी नीड टू फाइंड के वॉट इज द वेलोसिटी ऑफ दिस रॉकेट जस्ट बिफोर इट हिट्स द ग्राउंड. दैट इज वंस इट ट्रेवल्स बैक टू पॉइंट सी, पॉइंट सी जो कि आपका ग्राउंड वाला पॉइंट है, पॉइंट सी तक पहुँचते वॉट इज गोइंग टू बी द वेलोसिटी ऑफ दिस रॉकेट, और इन अदर वर्ड्स with which velocity this rocket is going to hit the ground. Once it hits the ground, uske baad mein sara zahir motion khatam ho gaya, velocity bhi zero ho gayi aur baki cheeze bhi zero ho gayi, but you need to determine the velocity of this rocket just before hitting the ground. These are the two things which we need to determine, the maximum height as well as the velocity with which it hits the ground. While in motion, this rocket is subjected to a constant downward acceleration due to gravity. Neglect the effect of air resistance. So we can consider it as a free falling object from point A to point B and then from point B to point C as well. इससे पहले कि हम इस चीज़ का सोल्यूशन करें, if you remember हमने जो last example की थी, the car was traveling in a straight line motion. उसमें आप जब भी ये काइनेमेटिक इक्वेशन अप्लाई कर रहे हो, वेदर दे आर जनरल काइनेमेटिक इक्वेशन और इक्वेशन ऑफ कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन, आप काइंडली अपनी एक्सिस कन्वेंशन उन इक्वेशन के साथ लाजमी डिफाइन किया करें. वजह क्या है कि जरूरी नहीं है कि आप हर दफा कन्वेंशनल एक्सिस भी इस्तेमाल करें, मसलन पॉजिटिव टूवर्ड द राइट लें या पॉजिटिव अपवर्ड लें. हो सकता है आप अपने डेटा के हिसाब से पॉजिटिव डाउनवर्ड ले रहे हो या पॉजिटिव टूवर्ड द लेफ्ट ले रहे हो. तो हर दफा जब आप इक्वेशन अप्लाई करें, वेदर दे आर द जनरल काइनेमेटिक इक्वेशन और इक्वेशन ऑफ कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन,
टाइमली उन एक्सेस की कन्वेंशन जो है वो साथ साथ डिफाइन कर दिया करें। जो लोग यहाँ मौजूद हैं उनसे मेरा एक छोटा सा सवाल है बिफोर मूविंग ऑन टू द सोल्यूशन। सपोज मेरे पास एक स्ट्रेट लाइन मोशन होता जो कि सिंपल स्ट्रेट लाइन एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो है वो ट्रेवल कर रहा था। मैं आपसे कहता कि एक पार्टिकल जो है दैट इज लोकेटेड एट दिस पोजिशन कॉल्ड पर सेकेंड स्क्वायर। सो पार्टिकल इज ट्रेवलिंग टूवर्ड्स द राइट साइड बट इट इज डीसेलरेटिंग एट अ रेट ऑफ -2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। जब आप कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन इक्वेशन अप्लाई करते सपोज इस पे, तो ए की वैल्यू क्या डालते आप, पॉजिटिव 2 डालते हैं या नेगेटिव 2 डालते हैं? पॉजिटिव 2, बिकॉज आई एम टेकिंग पॉजिटिव एक्सिस टुवर्ड्स द राइट एंड सिंस दिस एक्सेलरेशन इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द नेगेटिव एक्सिस, सो जब आप वैल्यू पुट कर रहे होते ए की तो आप नेगेटिव वैल्यू डाल लेते। अब चूंकि हम वेक्टर्स के बजाय यहाँ एल्जेब्राइक स्केलर इस टॉपिक में इस्तेमाल करें क्योंकि सिंगल एक्सेस है, जब नेक्स्ट में 2 एक्सेस आएंगी तो फिर तो वेक्टर्स वाली कहानी आ जाएगी, तो ये पॉजिटिव नेगेटिव में भी उसका भी मैटर करेंगे, लेकिन इस वक्त ज़्यादा मैटर इसलिए कर रहे हैं कि आप यूनिट वेक्टर्स वगैरह इस्तेमाल नहीं कर रहे, आप इनको साइंस से ही डिस्टिंग्विश कर रहे हैं। सो आपने एक डायरेक्शन बता दिया कि यू आर टेकिंग पॉजिटिव एक्सिस टूवर्ड्स द राइट, जो जो चीज़ें इस पॉजिटिव एक्सिस की तरफ आ रही होंगी दे आर गोइंग टू बी टेकन एज पॉजिटिव, जो जो चीज़ें नेगेटिव एक्सिस की तरफ आ रही होंगी दे आर गोइंग टू बी टेकन एज नेगेटिव। तो इस चीज़ को जहन में रखते हुए अब थोड़ा सा हम इस अपने एग्जाम्पल 12-3 के सोल्यूशन की तरफ जाते हैं। ओके, नाउ यू नीड टू डिटरमिन फर्स्ट ऑफ ऑल द मैक्सिमम हाइट अटेन्ड बाय दिस रॉकेट, दैट इज वंस इट रीचेस पॉइंट बी, ये किस पोजीशन कोऑर्डिनेट पे लाई करता है। इट मीन्स दैट यू आर गोइंग टू अप्लाई दोज कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन इक्वेशंस, किन दो पॉइंट्स के दरमियान आप अप्लाई करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल इक्वेशंस को? एनी वन वॉलंटियर जो यहाँ मौजूद हैं? जी अब्दुल्ला, ए और बी के दरमियान अप्लाई करेंगे। सो वी आर गोइंग टू अप्लाई वन ऑफ दोज कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन इक्वेशंस बिटवीन पॉइंट ए एंड पॉइंट बी। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जो सेकेंड स्टूडेंट है, हम कौन सी कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन इक्वेशन को यहाँ अप्लाई करेंगे बिटवीन पॉइंट ए एंड बी इन ऑर्डर टू फाइंड आउट दैट मैक्सिमम हाइट एस बी? सेकेंड स्टूडेंट प्लीज, क्यों आपने ये इक्वेशन सेलेक्ट की? बेसिकली आपके पास इस पूरी प्रॉब्लम में कहीं भी टाइम का वेरिएबल जो है वो इन्वॉल्व नहीं है, बाकी दोनों इक्वेशन जो हैं दे इन्वॉल्व द टाइम वेरिएबल, यानी टी उसमें आ रहा होता है, सिर्फ ये वो इक्वेशन है जो ए डी एस इक्वल टू वी डी वी से डिराइव हुई है। तो यहाँ इसमें चूंकि टाइम वेरिएबल इस प्रॉब्लम में इन्वॉल्व नहीं है, देयरफॉर यू आर गोइंग टू अप्लाई इक्वेशन वी स्क्वायर इक्वल टू वी नॉट स्क्वायर प्लस 2 AS या 2 ACS माइनस एस नॉट। So, starting with the solution, I am going to consider the motion of this rocket from point A to point B, and I am going to apply one of those constant acceleration equations, V squared equal to V naught square plus 2AC S minus S naught on this projectile motion. But since I am applying it between points A and B, so B mera final point ho gaya, A mera initial point hai, to maine apni ye jo velocity ki aur S ki jo abbreviations hai, unko usi hisab se modify kar liye. That equation would become VB square equal to VA square plus 2AC SB minus SA. एक चीज़ जो मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ जिसका आपने ख्याल रखना है सोल्यूशन के वक्त, कि आई एम डिफाइनिंग द पॉजिटिव एक्सेस इन दिस केस टू बी द एक्सेस विच इज डायरेक्टेड अपवर्ड। सो अपवर्ड को मैं पॉजिटिव डायरेक्शन के तौर पे स्पेसिफाई कर रहा हूँ। इट मीन्स के वो तमाम चीज़ें जो पॉजिटिव यानी अपवर्ड आ रही हैं उनको मैं पॉजिटिव साइन से रिप्रेजेंट करूँगा, वो तमाम चीज़ें जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में इस प्रॉब्लम में आएंगी उनको मैं नेगेटिव साइन के साथ रिप्रेजेंट करूंगा। अब थोड़ा सा यहाँ गौर से देखें, व्हेन दिस रॉकेट इज एट द इनिशियल पॉइंट व्हिच इज पॉइंट ए, इट हैज अ वेलोसिटी ऑफ 75 मीटर पर सेकेंड। सो वी ए की वैल्यू मैंने 75 जो है वो इस इक्वेशन में पुट कर ली है। जहां तक ताल्लुक इस एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का है, सिंस आई एम डिफाइनिंग पॉजिटिव एक्सिस अपवर्ड and the value of acceleration due to gravity is towards the ground, हमेशा आपकी ag यानी g की जो वैल्यू है that is towards the ground, so upward आप define करें positive axis, acceleration due to gravity downward है, so what should be the sign of this g? अब जरा सोचे ना, ये जो आपको मैंने example दी थी कि particle 3 meters per second के साथ positive side पे travel कर रहे हैं but इट इज डीसेलरेटिंग एट -2 meter per second square। अगर आप इस पर वही इक्वेशन अप्लाई करते तो ये क्या हो जाता है, 3 square which is the initial velocity plus 2 into
माइनस टू इंटू डेल्टा एस, ठीक है। तो थोड़ा सा जब आप वर्टिकल की बात आती है तो आप घबराते हैं कि वेलोसिटी इस तरह नहीं, वेक्टर्स की फॉर्म में जब आप बात कर रहे हैं तो वो तमाम वेक्टर्स दैट आर डायरेक्टेड टुवर्ड्स द पॉजिटिव साइड शुड बी रिप्रेजेंटेड विद अ पॉजिटिव साइन, वो तमाम वैल्यूज, वो तमाम क्वांटिटीज विच आर डायरेक्टेड टुवर्ड्स द नेगेटिव साइड शुड बी रिप्रेजेंटेड विद अ नेगेटिव साइन। तो कमिंग बैक टू दिस इक्वेशन, आपने जी की वैल्यू जो है वो यहाँ नेगेटिव साइन के साथ इंक्लूड कर दी, एस बी माइनस एस ए, इट इज ऑलरेडी गिवन टू यू दैट इट इज एट अ पोजिशन कोऑर्डिनेट ऑफ 40 मीटर्स वंस द इंजन फेल्स एट पॉइंट ए। सो एस ए की वैल्यू आपने 40 पुट की, वंस यू सॉल्व इट द वैल्यू ऑफ एस बी कम्स आउट टू बी 327 मीटर। लेकिन इस केस में व्हाट इज गोइंग टू बी द वैल्यू ऑफ दिस वी बी, वाई जीरो, बिकॉज वंस द रॉकेट हैज अटेन्ड इट्स मैक्सिमम हाइट मोमेंटेरली, ये नहीं होगा कि जीरो पे वो रुक जाएगा, नहीं, मोमेंटेरली that velocity is going to be zero and then this rocket is going to travel back towards the ground. So momentarily जब उसकी value zero हो रही है तो we are taking basically that point जिस पे वो maximum height attain कर चुका है, यही वजह है कि हमने VB की value जो है वो zero put की है। So putting all these values will give you the value of maximum height to be equal to 327 meter. It means के engine fail होने के बाद this rocket is going to attain a maximum position coordinate of 327 meter before coming down again. यहाँ तक क्लियर है रेक को, या कोई क्यूरी है किसी की? चलें बाकी सेकंड पोर्शन भी सॉल्व करते हैं, उसके बाद एक ही दफा आपकी क्यूरीज को जो है वो डिस्कस करेंगे। ओके, नाउ इन द सेकंड पार्ट वी नीड टू फाइंड आउट द वेलोसिटी विद विच दिस रॉकेट विल हिट द ग्राउंड अगेन। सो अगेन टाइम वेरिएबल इन्वॉल्व नहीं है, सो इक्वेशन आपने यही वाली अप्लाई करनी है, कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन वाली। हाउएवर नाउ यू आर गोइंग टू अप्लाई दिस इक्वेशन बिटवीन पॉइंट्स बी एंड पॉइंट C. The initial point would now become point B. The final point would now become point C. एक चीज का जो आपने ख्याल रखना है वो क्या है कि बीच क्वेश्चन के आपने कोशिश करनी है कि साइन कन्वेंशन चेंज ना करें। अगर पहले पार्ट में आपने पॉजिटिव अपवर्ड डिफाइन किया है तो सेकेंड पार्ट में भी पॉजिटिव अपवर्ड ही डिफाइन करें। ये ना हो कि सेकेंड पार्ट के लिए आप पॉजिटिव डाउनलोड कर दें और फिर ज्यादा कंफ्यूज हो जाए कि किसके साथ मैंने पॉजिटिव लगाने हैं किसके साथ नेगेटिव लगाना है। तो हमेशा गलती से बचने का आसान तरीका क्या है कि एक दफा साइन कन्वेंशन डिफाइन कर लें जो पूरे क्वेश्चन के ऊपर अप्लाई होती है। सो आई एम टेकिंग द सेम साइन कन्वेंशन दैट इज पॉजिटिव अपवर्ड इन सेकंड पार्ट एज वेल एंड आई एम अप्लाइंग द सेम इक्वेशन बिटवीन पॉइंट्स बी टू पॉइंट सी। सो इट वुड बिकम वी सी स्क्वायर इक्वल टू वी बी स्क्वायर प्लस टू ए सी एस सी माइनस एस बी। The velocity at point B is again taken as zero because I am considering the point of maximum height at which momentarily this velocity is equal to zero. जहां तक ताल्लुक acceleration due to gravity का है, again axis convention वही है कि I am taking positive axis upward. So since when the rocket is moving downward or upward, in both cases G is directed towards the ground which is the negative axis. So that's why I am again taking the sine convention of g to be equal to minus 9.8 meter per second square. Jahan tak taluk sc ka ho gaya, so since point c represents any point on the ground, so sc aapke paas zero ho gaya position coordinate, sb aap pichle step mein follow kar chuke the 327, solve it, aapke paas ye negative negative ek positive cheez ban jayegi. It means ke vc square should be equal to some पॉजिटिव वैल्यू। जब आप अंडर रूट लेंगे तो कितने रूट्स पॉसिबल हैं? दो रूट्स पॉसिबल हैं, पॉजिटिव साइन और नेगेटिव साइन के साथ। विच रूट यू आर गोइंग टू सिलेक्ट? नेगेटिव। व्हाई? बिकॉज आई एम टेकिंग पॉजिटिव एक्सिस अपवर्ड एंड वंस द रॉकेट इज ट्रेवलिंग डाउनवर्ड इट वुड हैव अ वेलोसिटी इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, दैट्स व्हाई आई एम चूजिंग द नेगेटिव रूट। सो This is the velocity with which this rocket is going to hit the ground, which is 80.1 meter per second. Magnitude is 80.1. Hai. Negative sign sirf uske direction ke liye hai ki I am taking positive axis upward. So this velocity is going to be in the downward direction. अच्छा, अब alternate तरीका क्या हो सकता था जो मेरे ख्याल में आप शायद इस्तेमाल करते भी रहे हैं parametric की physics वगैरह में? अभी energy conversion छोड़ जाएं, अभी हम सिर्फ constant acceleration equation बात कर रहे हैं। आप ये भी कर सकते थे कि second part में अपनी साइन कन्वेंशन को चेंज करना चाहते तो कर सकते थे, यानी आप पॉजिटिव डाउनवर्ड ले सकते थे। उसका नुकसान या फायदा क्या होता कि आपका फिर ये 9.8 जो है वो पॉजिटिव हो जाता
लेकिन फिर आपको करना क्या पड़ता कि आप इसको रेफरेंस बना लेते, ठीक है, ये आपका रेफरेंस हो जाता और आप 327 जो है वो एस सी 327 माइनस जीरो ले लेते, तो अगेन आपके पास पॉजिटिव आना था और फिर आप पॉजिटिव रूट ही सेलेक्ट कर सकते थे बिकॉज आपने डाउनवर्ड जो है पॉजिटिव लिया, वेलोसिटी भी 80.1 आपकी पॉजिटिव ही हो सकती थी। लेकिन आपको जो मैं बार बार समझा रहा हूँ, जब भी आप वेक्टर्स और आगे चूंकि हमारे वेक्टर्स ही इन्वॉल्व हैं, वेक्टर्स वगैरह के केस में कोशिश करें कि स्टार्ट ऑफ द क्वेश्चन एक साइन कन्वेंशन डिफाइन कर लें, फिर उसी साइन कन्वेंशन को फॉलो करें, उससे आपकी गलती के चांसेस जो है वो कम से कम हो जाते हैं। अगर मैं पहले पार्ट में देखूँ तो थोड़ा सा देखें, वेलोसिटी आपके पास 75 है, एक्सेलरेशन आपके पास 9.81 है, मतलब क्या है इसका, वेलोसिटी पॉजिटिव एक्सेलरेशन नेगेटिव, द पार्टिकल इज डीसेलरेटिंग फ्रॉम पॉइंट ए टिल पॉइंट बी व्हेन इट रीचेस इट्स मैक्सिमम हाइट। दूसरे केस में आपके पास वेलोसिटी भी नेगेटिव है, एक्सेलरेशन भी नेगेटिव है, इट मींस दैट फ्रॉम पॉइंट बी टू पॉइंट सी दिस पार्टिकल इज एक्चुअली एक्सेलरेटिंग, दैट्स वाई आपके पास 0 मीटर पर सेकेंड के साथ 80.1 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी में इंक्रीज आ रही है। इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? Now, if you have any question, any query regarding this example, you may ask now. जो यहाँ मौजूद है पहले वो कोई query हो तो कर लें, उसके बाद फिर मैं जो online attend कर रहे हैं उनसे भी बात करता हूँ. Okay, those who are attending online, if you have any question regarding this example, you may ask now. You may raise your hand ताकि मैं आपका mic अगर unmute की ज़रूरत हो तो मैं कर सकता हूँ. अगर कोई question नहीं है so we can move on to the next question, which is going to be the last question for today's lecture. Aaj humne sirf ek example aur ek problem karni thi, dusra problem thoda sa lengthy hai, so it would take around 15 to 20 minutes aur itne mein takriban class ka time jo hai wo khatam ho jayega. Okay, no question from those who are attending online. Okay, so now we are going to move on to the next problem of this topic. थोड़ा सा इस प्रॉब्लम को गौर से देखें, इसमें आपसे काफ़ी डिस्कशन रहेगी. वी हैव अ पार्टिकल इन दिस प्रॉब्लम विच इज ट्रेवलिंग अलॉन्ग अ स्ट्रेट लाइन एंड इट्स डिस्प्लेसमेंट फंक्शन विद रिस्पेक्ट टू टाइम इज गिवन टू यू, दैट इज एस इक्वल टू 1.5 टी क्यूब माइनस 13.5 टी स्क्वेयर प्लस 22.5. सो ये एस एज अ फंक्शन ऑफ टाइम आपको इस पार्टिकल के लिए नोन है. यू नीड टू डिटर्मिन टू थिंग्स इन दिस केस. द फर्स्ट वन इज के 6 सेकेंड के बाद वट शुड बी द पोजिशन ऑफ दिस पार्टिकल, यानी ये किस पोजिशन कॉर्डिनेट पे 6 सेकेंड के बाद लाई करते हैं. द सेकेंड थिंग विच यू नीड टू कैलकुलेट इज द टोटल डिस्टेंस विच दिस पार्टिकल हैज ट्रेवल्ड ड्यूरिंग दिस 6 सेकेंड टाइम इंटरवल. सो दो चीजें आपने फाइंड करनी है, वन इज द पोजिशन, द अदर वन इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाई दिस पार्टिकल. ओके, सबसे पहले हम पोजीशन की बात कर लेते हैं. हाउ यू आर गोइंग टू फाइंड द पोजीशन ऑफ दिस पार्टिकल आफ्टर टी इक्वल टू 6 सेकेंड? एनीवन वॉलंटियर, द फर्स्ट स्टूडेंट विच इज सिटिंग ऑन दैट बेंच. क्वेश्चन ये है कि हाउ वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द पोजीशन ऑफ दिस पार्टिकल एट द एंड ऑफ टी इक्वल टू 6 सेकेंड टाइम इंटरवल. इट्स वेरी सिंपल, पहला पार्ट पहला पार्ट सिंपल है जिसमें आपने सिंपली इस एस में टी की वैल्यू पुट कर दी एंड यू गेट द पोजीशन ऑफ दिस पार्टिकल आफ्टर टी इक्वल टू 6 सेकेंड विच इज -27.4. इट मींस के 6 सेकेंड के बाद दिस पार्टिकल इज लोकेटेड एट अ पोजीशन कोऑर्डिनेट ऑफ -27°. ठीक है. ओके, नाउ इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड, थोड़ा सा हम इस क्वेश्चन को चेंज करते हैं ताकि आपको बेहतर तरीके से ये चीज समझ आए. इसका वेलोसिटी फंक्शन आप निकाल सकते हैं, वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम. वेलोसिटी फंक्शन के लिए हम करते क्या है कि वी आर गोइंग टू डिफरेंशिएट दिस एस विद रिस्पेक्ट टू टाइम वंस इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द वेलोसिटी फंक्शन. सो वंस वी डिफरेंशिएट इट, द वेलोसिटी फंक्शन कम्स आउट टू बी 4.5 टी स्क्वेयर -27t प्लस 22.5 फीट पर सेकेंड. सिंपली हमने विद रिस्पेक्ट टू टाइम उस एस को एक दफा डिफ्रेंशिएट कर दिए. आई होप के यहां तक भी किसी को कोई डाउट नहीं होगा, सिंपल डिफ्रेंशिएशन है. एस
फंक्शन ऑफ, एक दफा डिफरेंशिएट किया, वी गॉट वी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम. अब थोड़ा सा चेंज हम इस क्वेश्चन को करते हैं, उसके बाद पहले हम उस चेंज के हवाले से सोल्यूशन देखेंगे और फिर हम ओरिजिनल उस पर वापस आएंगे. ओके, व्हाट अबाउट अगर मैं आपसे कहता कि आपके पास ये जो एस वाला फंक्शन 0.5 टी स्क्वायर, इसको मैं नेगेटिव के बजाय, सपोज मैं इसको पॉजिटिव साइन के तौर पे कंसिडर कर लेता, ठीक है, कि आपको जो फंक्शन गिवन था वो 1.5 टी क्यूब प्लस 13.5 टी स्क्वायर प्लस 22.5 टी था. इसको पॉजिटिव करने से मेरे वेलोसिटी के फंक्शन में भी कोई चेंज आनी थी क्या? मेरे पास ये 27 टी के साथ प्लस साइन आ जाता. चले, मैंने इस 27 टी के साथ भी प्लस साइन लगा लिया. अब जरा वेलोसिटी फंक्शन को गौर से देखें. इट इज 4.5 टी स्क्वायर प्लस 27 टी प्लस 22.5. इट मींस के टी की मैं कोई भी वैल्यू डालूं, वेलोसिटी इज गोइंग टू बी पॉजिटिव. इन अदर वर्ड्स, थ्रू आउट दैट 6 सेकंड टाइम ड्यूरेशन द पार्टिकल वुड बी ट्रेवलिंग ओनली टूवर्ड्स one side of this axis which is the positive side. So for that particular case, aapka s aur st ek dusre se kya different honge? If a particle is traveling throughout its motion towards the positive side of the axis, positive velocity to ye kehti hai na ki the particle is traveling towards the positive side, so should in that case s and st are going to be different from each other or they are going to be same? They are going to be same. So, वजह क्या है कि throughout particle एक ही side पे जा रहे हैं, तो 6 second के बाद जो भी उसका s होगा वही उस particle का st हो जाएगा, because वो particle left की तरफ तो आया ही नहीं है throughout. बेशक वो t की value 0 रखे, 1 रखे, 2 रखे, 3 रखे, 4, up to 6, the velocity is positive. और positive velocity का मतलब ये है कि it is traveling towards one side of the axis. Therefore, for that case, s and st are going to be exactly similar. Is this point clear to all of you? जी, क्लियर है? ओके, बट जिंदगी आसान नहीं है, उसने थोड़ा सा मुश्किल बना दिया आपको कि उसने एक नेगेटिव साइन इंट्रोड्यूस कर दिया ओरिजिनल क्वेश्चन में, जिसकी वजह से आपके पास ये जो 27 टी है ये नेगेटिव साइन के साथ आ रहा है वेलोसिटी में. इट मींस के वेलोसिटी अगर मैं टाइम के हिसाब से देखूँ तो हो सकता है कुछ टी की वैल्यूज के ऊपर आपको वेलोसिटी पॉजिटिव मिले, कुछ टी की वैल्यू पे आपको वेलोसिटी नेगेटिव मिले. पॉजिटिव वेलोसिटी का क्या मतलब है? द पार्टिकल इज ट्रैवलिंग टुवर्ड्स द पॉजिटिव साइड. नेगेटिव वेलोसिटी की वैल्यू का मतलब क्या है? कि द पार्टिकल इज ट्रैवलिंग टुवर्ड्स द नेगेटिव साइड. एंड देन फॉर दिस पार्टिकल विद अ नेगेटिव साइन इन द वेलोसिटी, यू नीड टू ट्रैक द पाथ ऑफ दिस पार्टिकल इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द डिस्टेंस ट्रैवल्ड. सो आई होप इन दैट केस व्हेन वी आर इनकॉर्पोरेटिंग दिस नेगेटिव साइन, उस केस में एस और एस टी एक दूसरे से डिफरेंट होंगे. इज दिस पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? जी अब्दुल्ला, कुछ पूछना चाह रहे हैं आप? सर, नेगेटिव साइन उस मैटर नहीं करेगा, कौन सा डिस्प्लेसमेंट पूछ रहा हो? देखिए, वो इस साइड में भी जा रहा है, उस साइड पे जा रहा है, डिस्टेंस उतना ही कवर करेगा. डिस्टेंस ट्रैवल होता क्या है? अगर आप पिछले सबसे पहला लेक्चर नहीं दूसरा लेक्चर थोड़ा सा रिफ्रेश करें, व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय अ पार्टिकल? नो, यही तो, ये तो हम डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे हैं. डिस्टेंस ट्रेवल्ड इज बेसिकली द लेंथ ऑफ द पाथ जिसपे उस पार्टिकल ने ट्रेवल किया होगा. मसलन अगर मैं आपसे कहूँ कि आपके पास ये एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम था, ये पार्टिकल इनिशियली यहाँ गया, उसके बाद नेगेटिव वेलोसिटी ये पार्टिकल यहाँ आ गया, फिर ये ट्रेवल करता करता यहाँ तक आया. अब इसकी डिस्प्लेसमेंट की अगर मैं बात करूँ तो द डिस्प्लेसमेंट इज गोइंग टू बी ओरिजिन पे इनिशियली लोकेटेड था, दिस इज गोइंग टू बी द डिस्प्लेसमेंट के उसने कितना इनिशियल से फाइनल पोजीशन के दरमियान ट्रेवल किया. जो डिस्टेंस ट्रेवल है इट इज गोइंग टू बी दिस लेंथ प्लस दिस लेंथ प्लस दिस लेंथ. तो मुझे पाथ को ट्रैक करना पड़ेगा कि कब कब ये पॉजिटिव ट्रेवल कर रहे हैं, कब कब ये नेगेटिव ट्रेवल कर रहे हैं, ताकि आखिर में उस पूरे पाथ को मैं सम करके टोटल डिस्टेंस ट्रेवल जो है वो निकालूं. यही वजह है कि जो हमने शुरू में बात की थी पिछले लेक्चर में, वेलोसिटी कैन बी आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव डिपेंडिंग के वो किस तरफ जा रहे हैं, लेकिन द डिस्टेंस ट्रेवल इज ऑलवेज गोइंग टू बी अ पॉजिटिव क्वांटिटी बिकॉज इट एक्चुअली रिप्रेजेंट्स द लेंथ ऑफ द पाथ, और वो लेंथ हमेशा जो है वो एक पॉजिटिव क्वांटिटी होती है. ठीक है, अच्छा, अब इस केस में जब हम ओरिजिनल क्वेश्चन पे वापस आते हैं और यहाँ नेगेटिव साइन है 4.5 टी स्क्वायर माइनस 27 टी प्लस 22.5, इन दैट हाउ वी आर गोइंग टू जज के ये कब कब
राइट साइड पे गए, ये कब कब लेफ्ट साइड पे गए। एक जो हिट एंड ट्रायल वाला तरीका है वो तो ये है कि आप टी की हर वैल्यू 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 पुट करके देख लें कि करस्पॉन्डिंग वी की वैल्यू क्या निकलती है। लेकिन क्या वो तरीका सही है और क्या वो तरीका हर सूरत में आपका सही आंसर देगा? मैं भी इस केस में शायद सही आंसर दे दे, लेकिन हो सकता है किसी केस में वो गलत आंसर भी दे। वजह क्या है कि यू नीड टू जज कि कितना एक्सट्रीम राइट तक उसने पोजीशन कोऑर्डिनेट एस ट्रेवल किया है, कितना एक्सट्रीम लेफ्ट तक उसने पोजीशन कोऑर्डिनेट एस ट्रेवल किया है, जब भी आप पाथ को जो है वो सम कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप 0 से लेकर 6 तक की वैल्यूज ले रहे हैं, हो सकता है ये एक्सट्रीम ट्रेवल कर रहा है 1.5 सेकंड पे, तो फिर आपको एक्सट्रीम वैल्यू चूंकि मिलेगी ही नहीं, तो आपका डिस्टेंस ट्रेवल गलत हो जाएगा। सो वो सही तरीका क्या हो सकता है? एनीवन वॉलंटियर हु इज प्रेजेंट हियर और या ऑनलाइन कोई जवाब देना चाहे, पहले चेक कर लेते हैं अगर कोई ऑनलाइन जवाब देना चाहे इस चीज का कि किस तरह हमें पता चलेगा किस एक्सट्रीम राइट तक और किस एक्सट्रीम लेफ्ट तक इस पार्टिकल ने ट्रेवल किया है। ओके, ऑनलाइन वाले कोई जवाब नहीं देना चाह रहे, तो दोज हु आर प्रेजेंट फिजिकली हियर, जी सर फंक्शन को ब्रेक कर लें कि उसकी वैल्यू कम चेंज हो गई, यानी कि 4.5 टी स्क्वायर इज इक्वल टू 27 टी का टी की वैल्यू निकाल लें जो ऊपर वाला कैलकुलेटर। क्या कर लें दोबारा बताएं? फंक्शन को ब्रेक कर लेना जहां पे वो उनकी वैल्यू इन्वर्ट यानी टी स्क्वायर वाली वैल्यू कब तक पॉजिटिव है, दोनों इक्वल कहां पे आ जाते हैं? कोई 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 आसान सा शॉर्ट तरीका जी, वो टी की वैल्यू किस चीज को रिप्रेजेंट कर रही होंगी? जहां पे वेलोसिटी जीरो है, इन अदर वर्ड्स वेलोसिटी अपनी डायरेक्शन चेंज कर रही है। सो आपके पास ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वेलोसिटी की, 4.5 टी स्क्वायर माइनस 27 टी प्लस 22.5। अगर आप इसको जीरो के बराबर पुट कर दें और वो दो रूट्स फाइंड करेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, वो दो रूट्स मिल जाएंगे जिससे वेलोसिटी एक तरह से अपना साइन चेंज कर रही होगी, तो वो एक्सट्रीम वैल्यूज होंगी, उससे आप एस की एक्सट्रीम वैल्यू जो है वो फाइंड कर सकते हैं। सो कमिंग टू द सॉल्यूशन, हमने किया क्या कि हमने ये जो वेलोसिटी वाला फंक्शन था इसको जीरो के बराबर पुट कर लिया और इससे मुझे जो रूट्स मिली दे कम्स आउट टू बी 1 और 5। इट मींस कि ये वो दो टाइम इंटरवल है जिस पे जाके वेलोसिटी साइन चेंज करी। इसलिए मैं कहता कि अगर इस केस में आप वो हिट एंड ट्रायल से चलते तो भी 1, 2, 3, 4, 5 ही ले रहे होते ना, तो आपका एक्सट्रीम वैल्यूज पता चल जानी थी। लेकिन मे बी कोई फंक्शन आपके पास ऐसा हो जिससे रूट्स आपके पास 1.5 और 2.7 आ जाती, उस केस में फिर आपका वो रैंडम वैल्यू लेने वाला तरीका गलत हो जाता। तो सही तरीका क्या है कि आपने उस वेलोसिटी फंक्शन को जीरो के बराबर पुट कर लिया जिससे आपको वो दो रूट्स मिल गए, वो दो वैल्यूज मिल गई जिससे एक तरह वेलोसिटी अपना साइन चेंज कर रही है। तो ये दो रूट्स हैं 1 और 5। इसका मतलब क्या है कि हो सकता है 1 से पहले अगर वेलोसिटी पॉजिटिव है तो 1 के बाद नेगेटिव हो जाएगी, या हो सकता है 1 से पहले नेगेटिव है तो 1 के बाद वो पॉजिटिव हो जाएगी, जिससे मुझे वो एक्सट्रीम एस डिसाइड करना आसान हो जाएगा कि कहाँ एक्सट्रीम राइट तक ये जा रहे हैं और कहाँ एक्सट्रीम लेफ्ट तक ये जा रहे हैं। अब थोड़ा सा इस तरफ गौर से देखें, मैंने किया क्या है कि उसके बाद मैंने इन तीनों चीज़ों को एक तरह से एक टेबल की फॉर्म में जो है वो लिख ली है कि टी की वैल्यूज़ के ऊपर करस्पॉन्डिंग वी और एस की वैल्यू क्या क्या आती हैं। इसमें मैंने जिस बात का ख्याल रखना है जो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ वो ये है कि ये दो रूट्स जो आपकी आई हैं वो इस टेबल में लाजमी आनी चाहिए ताकि आपको वो एक्सट्रीम एस का जो है वो आइडिया हो जाए। यहाँ 1 और 5 आए हैं तो 1 और 5 लाजमी आप इस टेबल में शामिल करें। अगर यही चीज 1.5 और 2.7 आई होती तो मैं यहाँ इस टेबल में 1.5 और 2.7 का इंटरवल लाजमी शामिल करता ताकि मुझे करस्पॉन्डिंग एस की एक्सट्रीम वैल्यूज जो है वो पता चल सकें। अब थोड़ा सा गौर से देखें, फ्रॉम 0 to 1 द वेलोसिटी इज हैविंग अ पॉजिटिव साइन, इट मीन्स दैट पार्टिकल वुड बी ट्रेवलिंग टूवर्ड द पॉजिटिव एक्सिस। फ्रॉम 1 till 5 द वेलोसिटी इज हैविंग अ नेगेटिव साइन, it means that the particle would be traveling towards the negative side. From 5 to 6 the velocity is again positive, it means that the particle is again traveling towards the positive side. So particle jahan se bhi start hota hai pehle 0 se 1 tak wo positive travel karta hai, 1 se 5 tak wo negative travel kar raha hai aur 5 se 6 tak wo dobara positive travel kar raha hai. Corresponding s ka function mere paas maujood hai to maine s ki wo values jo hai wo yahan table form mein यही वैल्यूज डाल के लिख ली है। अब थोड़ा सा इस फिगर को गौर से देखें जो नीचे की तरफ है, हम जरा पार्टिकल को ट्रैक करते हैं कि कहां कहां ट्रेवल कर रहे हैं, फिर हम डिस्टेंस ट्रेवल की बात करते हैं। इनिशियली व्हेन टाइम इज इक्वल टू जीरो
दिस पार्टिकल इज लोकेटेड एट द ओरिजन. सो मैंने इस पार्टिकल को ओरिजन के ऊपर बना लिया कि टी जीरो के ऊपर दिस पार्टिकल इज लोकेटेड एट द ओरिजन बट ट्रेवलिंग विद अ इनिशियल वेलोसिटी ऑफ 22.5 मीटर पर सेकेंड टूवर्ड्स द राइट. सो ये इसकी इनिशियल वेलोसिटी आपको दी, मैंने इनिशियली रेस्ट में नहीं था, इट वॉज ट्रेवलिंग विद दिस वेलोसिटी व्हेन इट इज एट द ओरिजन. जब t इक्वल टू 1 हुआ दिस पार्टिकल हैज ट्रेवल्ड टू अ पोजीशन कोऑर्डिनेट ऑफ 10.5 सेकंड पॉजिटिव साइड पे. क्यों? क्योंकि यहां से यहां तक वेलोसिटी पॉजिटिव थी, तो मैंने इस पार्टिकल को जो है वो पॉजिटिव साइड के ऊपर ट्रेवल करा दिया फ्रॉम 0 टू 1 सेकंड अप टिल द पोजिशन कोऑर्डिनेट ऑफ 10.5 मीटर्स या 10.5 फुट जो भी इसके कोऑर्डिनेट्स हैं. फ्रॉम 1 टू 5 दिस पार्टिकल the negative velocity, it means that it should be traveling towards the negative side. Kitni extreme left ki taraf jayega, wo aapke paas ye value hai jo t equal to 5 pe, which is -37.5. so this is the extreme value jis left extreme position tak ye particle jo hai wo travel karega up till t equal to 5 jis pe jaake dobara velocity zero ho rahi hai. from 5 to 6 this particle is traveling with a positive velocity. पॉजिटिव वेलोसिटी का क्या मतलब है? वो अपनी करंट पोजीशन से पॉजिटिव साइड पे आ रहे हैं. कहां तक आ रहे हैं? अप टिल पोजीशन कोऑर्डिनेट ऑफ -27 सेकेंड. सो ये पार्टिकल यहां से लेके इस पॉइंट तक आया है जिस पे आपके पास पोजीशन कोऑर्डिनेट जो है वो -27, यानी वेलोसिटी तो पॉजिटिव ही थी लेकिन पोजीशन कोऑर्डिनेट -27 तक उसने ट्रेवल किया है. दैट इज फ्रॉम द करंट पोजीशन व्हिच इज दिस वन टू दिस पोजीशन इसने ट्रेवल कर लिए एक सेकंड के दौरान पॉजिटिव वेलोसिटी के साथ जब इसने -27 पोजीशन कोऑर्डिनेट तक ट्रेवल किए. सो द टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय दिस पार्टिकल इज गोइंग टू बी द सम ऑफ दिस लेंथ प्लस दिस लेंथ. सो ये तीनों लेंथ कितनी बनती हैं अगर हम इनको एक एक करके देखें. दीज लेंथ आर गोइंग टू बी दिस लेंथ विच इज 10.5 plus this length which is 10.5 plus this length which is 37.5 plus this length again which is 10.5. so the overall distance traveled by this particle is going to be the sum of these four lengths which comes out to be 69 feet. so agar hum displacement or distance traveled ko distinguish karein, so the displacement of this particle from its initial position to the final position is -27. However, the distance traveled is going to be 69 feet. G, second student. Sir, if velocity 3 bar change, yeah, quadratic equation is. So 3 roots aa sakte hain. 2 roots. So ab bina ka theta se nahi. Kaun sa? देखें उस तरीके से भी यही आ रहा था लेकिन इट ऑल डिपेंड्स अपॉन दैट पर्टिकुलर फंक्शन. मे बी ये भी हो सकता है कि कभी आपको रूट्स मिले जो आपको उस टाइम इंटरवल में आते ही ना हो, एक आता हो एक ना आता हो, फिर आप क्या करेंगे? फिर आप सिर्फ एक दफा उसका साइन चेंज करवाएंगे, यानी एक दफा वो राइट पे जाके, यानी राइट पे जाते जाते एक ही दफा वो लेफ्ट पे आएगा, या लेफ्ट पे जाते जाते एक ही दफा वो राइट पे आएगा. अच्छा, यानी इनिशियली अब -22.5 के साथ होने का मतलब क्या है? देखिए वो तो अगेन सिचुएशन रूट, फिर भी आप इसी सूरत फॉलो, हाँ बिल्कुल ऐसी बात है, यानी आपके रूट उस सूरत में भी दो ही आने थे, उस सूरत में भी दो ही आने थे, लेकिन उस t की वैल्यू फिर क्या आती वो डिपेंड करते हैं. जी ये जो आखिरी में 10.5 आप कर रहे हैं ना, 37.5 प्लस 3000 कर देंगे तो दैट डिस्टेंस ट्रेवल्ड वुड कम्स आउट टू बी अ बिगर क्वांटिटी. साइन दोबारा चेंज नहीं होगा, थ्रू आउट 5 टू 10 सेकंड द पार्टिकल वुड बी ट्रेवलिंग टुवर्ड द पॉजिटिव साइड. इज इट क्लियर टू ऑल?